हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद होगा कि आप लोग बढ़िया ही होंगे। आज हम अपने मेडिसिन चैनल पे आप लोगों के सामने कुछ दवा के बारे में बताने जा रहे हैं। वो दवा है कफ सिरप, खांसी का सिरप, ड्राई कफ। खांसी मुख्यतः दो प्रकार का होता है, गीला खांसी, सूखा खांसी, वेट कफ, ड्राई कफ। तो इस वीडियो में हम आप लोग को ड्राई कफ के बारे में बताने जा रहे हैं। ड्राई कफ का जो सिरप होता है उसको उसके नामों में प्रायः उसके नामों के अंत में हमेशा डी या DX लगा होता है। जैसे हम लोग देखते हैं विस्कोडाइन डी, देखिए इसके नाम में डी लगा हुआ है। उसके बाद वेंटेरिल डी, उसके बाद देखिए कोरेक्स DX, रेस्पिथिक DX, एस्पोरिल डी प्लस, कोडीफ्रेस DX, विरिलिंटस। ये सारे जो भी हम सिरप देखा है ये सब ड्राई सिरप है, ड्राई कफ सिरप है। ड्राई कफ सिरप का पहचान हम लोग जान गए कि उसके नामों के अंत में D या DX लगा होता है। और अब हम ड्राई कफ सिरप का कंपोजिशन का बात करेंगे तो ड्राई कफ सिरप के कंपोजिशन होता है डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनिरामीन मैलिएट। ड्राई कफ सिरप का कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनारामीन मैलिएट। ये सूखे खांसी का कंपोजिशन हो गया। इसमें डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg मिला हुआ होता है और फेनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिला होता है और क्लोरोफेनारामीन मैलिएट 2.5 mg मिला होता है। और सूखा खांसी का डोज का अगर हम बात करेंगे तो 0 से 2 साल के बच्चे को हम 4 से 5 बूंद दिन भर में 3 मरतबा देते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। और उसके बाद 2 से 6 साल के बच्चों के डोज की बात करेंगे तो सावा ml 1.25 ml हम दिन भर में 4 मरतबा देते हैं। सावा ml दिन भर में 4 मरतबा देते हैं 2 से 6 साल के बच्चों को। नहीं तो हम 2.5 ml सुबह शाम दे सकते हैं 2 से 6 साल के बच्चे को। अब आगे हम 6 से 12 साल के बच्चों के डोज का बात करेंगे तो उसमें 2.5 ml देना है दिन भर में 4 मरतबा। नहीं तो 2 से 6 साल के बच्चे को हम 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। 2 से 6 साल के बच्चे को 2.5 ml देना है और 6 से 12 साल के बच्चे को 2.5 ml 4 मरतबा, नहीं तो 5 ml 2 मरतबा। अब उसके आगे देखेंगे तो 12 से अधिक एज के व्यक्तियों को हम 5 ml 4 मरतबा देंगे, नहीं तो 10 ml 2 मरतबा देंगे। इस तरह से हम इस छोटा सा वीडियो में आप लोगों को ड्राई कफ सिरप के बारे में बताया, जिसका कंपोजिशन होता है डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफेनारामीन मैलिएट, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड। ये तीनों कंपोजिशन ड्राई कफ सिरप में मिलता है। ड्राई कफ सिरप का पहचान आप लोग जान ही गए कि ड्राई कफ सिरप सूखा खांसी के सिरप के अंत में डी या DX लगा होता है। नेमो के
प्रीफिक्स में डी या डीएक्स, नेमों के सफिक्स में डी या डीएक्स लगा होता है, नामों के बाद में डी या डीएक्स लगा होता है। इस तरह से हम आप लोगों को सूखा खांसी का पहचान बताया है। अक्सर लोग सूखा खांसी में समझ नहीं पाते हैं कि हम कौन सिरप लें, तो इसी के चलते हम आप लोग को खांसी का सिरप पहचान दिला दे रहे हैं। ये जैसे में विस्कोडाइन है, डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफेनेरामिन मैलिएट कंपोजिशन है इसका। वेंट्रिल डी इसका भी कंपोजिशन, डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफेनेरामिन मैलिएट, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड। उसके बाद कोरेक्स डीएक्स, उसके बाद आपको ग्रिलिंग टस, उसके बाद आपको रेस्पिथिक डीएक्स, उसके बाद आपको रेस्पिथिक डी, उसके बाद आपको एस्कोरिल डी प्लस। ये सारे दवाओं ड्राई कफ सिरप है, सूखा खांसी आप लोग के सामने दिखाई दे रहा है, जिसका कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफेनामिन मैलिएट, फिनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड। उसके बाद आपको रेस्पिथिक कोडिफ्रेस डीएक्स। ये सारे दवा आप लोगों का सूखा खांसी का है। अगले वीडियो में हम आप लोगों के लिए वेट कफ सिरप बताएंगे, गीला खांसी में कौन सा सिरप पीना चाहिए वे हम आप लोगों को दिखाएंगे अगले वीडियो में। और इसी तरह से ये वीडियो यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। ये हुआ ड्राई कफ सिरप, आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये हुआ ड्राई कफ सिरप।